लेकिन अंदर आवाज आ रही थी। तो उनका लड़का तो रामलीला में है, बहू से कौन बात कर रहा है। तो दरवाजा खटखटाया पर खुला नहीं। तो माइक से जाके रामलीला में कहते, भैया हमारे घर में बदमाश आ गए। वो प्रवीण बुद्धि के थे। उनका बदमाश आ गए। अब सैकड़ों आदमी टूट पड़ा। अब दरवाजा जब खुलवाया गया तो स्वामी जी और बहू इतने जूता चले होंगे क्या वही जानते होंगे। जितनी श्रद्धा, बहुत बच के रहे, ले टिफिन के साथ और कुछ भी आएगा। फिर वो भागे, बचाए लोग उनको। ब्रह्मावर्त बिठूर में मिलके अपनी कहानी बताए थे, क्योंकि हम नई अवस्था के थे तब, 22, 23, 24 की। तब वो हमारे लिए बताए थे कि भाई बच के चलना, क्योंकि ये मार्ग ऐसा है।